नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है आपका प्यारे यूट्यूब चैनल रेलवे इंफो में। तो अभी हम लोग जैसे बुली के क्लासरूम में है, क्लासरूम से बोल रहे हैं। तो आज हम लोग का अंतिम क्लास है, ठीक है। तो कल से एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है, तो सभी थोड़े टेंशन में हैं और पढ़ाई भी यहाँ पे कर रहे हैं। तो हम लोग धीरे धीरे करके सारी ट्रेनिंग के बाद जाएंगे। सोनेन्दु, लास्ट क्लास आज के जैसे एक्सपीरियंस एक शेयर कर लो, এখানকার এক্সপিরিয়েন্স একটু শেয়ার করে দাও। আসবে না, সেকেন্ড হলো এই ক্লাসের অনুভূতি সারা জীবন রয়ে যাবে, যেখানে চাকরি করে যাই করি, তার সঙ্গে আমি সবাই সবাই আলাদা জায়গায় চলে যাবে। আর বাকি তো এরপরে গিয়ে তারা আমার ডিভিশন আছে দেখা হবে, তারপরে তো বাকি সবার হাত দেখা হবে। আর এখানে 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 যে কদিন কাটলো আনন্দে কাটলো সুন্দর কাটলো, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। এবার আমি ফির মিস্টার अभी देखिए एग्जाम का तैयारी चला है, सुनामन कुमार से व्यवस्था। तो कैसा रहा आपका भूली मास, भूली का सफर? अच्छा है, बट कल को कल के एग्जाम को लेकर थोड़ा टेंस है। सेंस है। और कोई मैसेज? कभी हमेशा जब भी आइए यहाँ पे तैयारी करना शुरू करते हैं, लास्ट टाइम में दिक्कत होगी, दिक्कत होगी, ये मैसेज। थैंक यू। फिर जाएंगे मिस्टर प्रतीक, बोलो प्रतीक, कोनो अनुभूति और एक्सपीरियंस शेयर करो। एकटू এক্সপ্রেস খুব ভালো, প্রথমে যখন এসেছিলাম মনে হয়েছে কি করে দিন কাটবে, আজকে লাস্ট মিনিটে পৌঁছে গেছি। আমি চার মাস কেটে গেলে কিছু বুঝতে পারলাম না, চার দিনে উঠলাম। মন একটু খারাপ লাগছে? অবশ্যই খারাপ লাগছে, নতুন ফোন বন্ধ হয়ে গেছে। চার মহিনে কেসে বিত গেল, জেসে লাগ রহা কি কল হি আয়ে থে অর আজ নিকল গয়ে। ঠিক আছে, ধন্যবাদ প্রদীপ। এবার আমরা যাবো মিস্টার সুগার কাছে। সুগার মিস্টার সুগার, এই যে সুগার হাসিটা, এই হাসির জন্য আমি কত পাগল। ঠিক আছে সুগার, একটু বলে দাও অনুভূতি এক্সপিরিয়েন্স শেয়ার করো। আর এখানে এখানে একটা বলিতে কারণ একটা ইম্পর্টেন্ট মুহূর্ত বলো, যেটা মানে বলে ব্যক্ত করা যাবে, তাই তো? কি তবু তবু কি আছে মেস, কিরম কাটলো এটা একটু বলো। মেস মেস মেসে কিরম কাটলো এই কদিন? খেলাধুলা কেমন হলো? খেলাধুলা আর বাকি যা যা সব ঠিক আছে, কোনো প্রবলেম নেই তো? কত কিছু ভালো লাগছে, আজকে লাস্ট দিন, আমাদের সবারই মন খারাপ। তো ঠিক আছে, আমরা ফিরে প্রথমত মেস এক্সপিরিয়েন্স কেমন ছিল? ক্লাস কেমন ছিল? ক্লাস ক্লাস খুব সুন্দর, ঠিক আছে, ক্লাস খুব সুন্দর ছিল, আমরা সবাই অনেক কিছু শিখেছি এর থেকে, আর আমরা সবাই এনজয় এনজয় করেছি, পড়াশোনা করেছি, ঠিক আছে, পড়াশোনা সেরকম হয়নি, ধীরে ধীরে আমাদের পড়াশোনা হয়েছে, আমরা এনজয় করছি, ঠিক আছে। বাকি সবাই আমাদের সঙ্গে আছে, এসে আছে মিনাজি, মিনাজি আর মিনাজি তোরা এক্সপিরিয়েন্স শেয়ার করে কিছু। আমি কেমন আছি? ঠান্ডা কেমন? ইয়া আপনি ক্লাস হমারা বহুত আচ্ছা হ্যাঁ, ये जिंदगी भर ये पल याद रहेंगे। मैं किस तरह के? हां बस, थैंक यू।
বিদায়ের সময় খতম হুয়া ইন্তজার আব হোগা ফাইনাল বার বলিয়ে আজ হম লোক কাজ ক্লাস হম লোক কল কাজ এগজামিনেশন জানে বালে সব অল দি বেস্ট মেরে তরফ সে বহু আচ্ছা রা আপ লোক ক্লাস ये पल हमें याद आएंगे वो कल याद आएंगे हमने किया यह जो भी किया रोके कभी हंस के जिया खुशियां कभी गम भी लिया रोके कभी हंस के जिया ये पल কেমন লাগলো এখানে একটা এক্সপিরিয়েন্স হলো মানে আমার এক্সপিরিয়েন্স এরকম বাইরে থাকার এক্সপিরিয়েন্স ছিল না অনেকদিন কাটালাম ভালো লাগলো মানে এখানে যে অনেক নতুন নতুন এক্সপিরিয়েন্স হলো বন্ধুদের সাথে থাকা সারাদিন খুব এনজয় হয়েছে এখানে আমরা যারা দুই ঘর একসাথে ছিলাম পাশাপাশি তার সাথে আমরা খুবই ক্লোজ ছিলাম তো খুবই ভালো লাগলো হ্যাঁ কিষান জি বলিয়ে যে এটা একটা এক্সপিরিয়েন্স আছে আপনার কাজ অন্তিম অন্তিম ডে থে ঠিক আছে লাস্ট ডে ক্লাস ক্লাস হ্যাঁ রিফ্রেশ ফিল কর রহে হ্যাঁ কিউকি আমরা কাল থেকে এক্সাম হ্যাঁ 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 দেখতে হ্যাঁ কাল থেকে কেমন হতা হম হম और थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कैसा लगा आपने यहाँ पे जेड का बुली का सफर कैसा रहा सफर बहुत अच्छा लगा जाने का मन तो नहीं कर रहा है पर जाना पड़ेगा और मेस का खाने खाने के बारे में कैसा खा शिकायत है अच्छा नहीं लगा না বেশ তো ঠিক ঠিক আছে কিষানজি তো ফির অফিস যাতে আপনার পরিচয় দিয়ে রোশন কুমার রোশন কুমার জি বলি কেসা লাগা আপনার ঠিক লাগা জানে কি ইচ্ছা নেই কর রহা হ্যাঁ লাগা আপ সবসে হো গয়া থা হ্যাঁ মেরে কো মেরে কো মেরে ভি এসে থা জব পহলে পহলে তো উতনা আচ্ছা নেই লাগা ফির ফির সবসে লাগা হো গয়া থোড়া আচ্ছা লাগা আর জানে কি ইচ্ছা নেই কর রহা হ্যাঁ আর কাল সে এক্সাম হ্যায় তো কেসা প্রিপারেশন কেসা হ্যায় প্রিপারেশন ঠিক ঠাক হ্যায় ঠিক ঠিক তো এবার মিস্টার ঘোষ বলো মিস্টার ঘোষ এর যাব লাস্ট ক্লাস তো মোটামুটি আমরা এখানে 3 থেকে 4 মাস কাটালাম যেটা আমাদের একটা খুব সুন্দর মুহূর্ত সবাই এনজয় করেছি তো আজকে লাস্ট ক্লাস হলো কাল থেকে আমাদের एग्जाम শুরু হবে আর বেশি দিন নেই তাহলে পরে সবাই যাওয়ার মতো কাজে ব্যস্ত হয়ে যাব তো সময়গুলো একটু মিস করব ঠিক আছে ভাই বলবো আর ঠিক আছে ধন্যবাদ ধন্যবাদ पल हमें याद आएंगे वो कल याद आएंगे हमने किया।
नहीं पाए, तो बोलिए आपका सफर यहाँ पे कैसा लगा? बहुत अच्छा रहा सफर। जिस दम में हम शुरुआत में आए थे तो उसमें लग रहा था कि हम कैसे यहाँ पर 90 दिन को बिता पाएंगे, बट यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों का सारा मतलब कि अनुभव रहा, सबसे प्यार रहा, सबसे दोस्ती प्यार बहुत अच्छे तरीके से सारा कुछ हम लोगों को मतलब अनुभव हुआ, कोई दिक्कत नहीं हुआ। और अब हम लोगों का 5 दिन अब लास्ट बचा है, 5 दिन में एग्जाम होगी, फिर हम लोगों का यहाँ से स्पेयर है। बहुत ही अच्छा है, अब सबसे बिछड़ने का एक थोड़ा लग रहा है कि सभी दोस्तों से बिछड़ने का अब समय आ रहा है, बट कोई नहीं, हम लोग सब एक दूसरे से आज जो कम्युनिकेशन है उसकी मदद से हम लोग एक साथ रहने का कोशिश करेंगे, कम से कम बातचीत। जैसे ये हमारे अनिरुद्ध भाई हैं, बस इधर ठीक अच्छा, तो हम लोग वेटिंग में हैं भाई से, ठीक है तो भुगी जी, आप एक आपके एक सवाल है, जैसे भूल गए एक अच्छा मतलब खट्टा मीठा एक्सपीरियंस बताइए जो चीज़ अच्छा लगा और खराब लगा कुछ। ऐसा है कि यहाँ पर ना तो हम बहुत अच्छा कर सकते ना बहुत खराब, बहुत मतलब मीडियम होगा। डिप्लोमेटिक आंसर, ठीक है चलिए आगे जाते हैं, कुछ बोलना नहीं चाहते। जो ख्वाब बुने सच वो। नमस्ते, तो आपका परिचय दीजिए। मेरा नाम दीप कुमार। हाँ अच्छा, आपका लास्ट लास्ट डे है। हाँ तो प्रिपरेशन कैसा रहा? और तो 4 महीना यहाँ पे बीत गए, कैसा आपका सफर का थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। एक्सपीरियंस यही रहा कि बहुत कुछ सीखने को मिला, और बाकी जिस काम के लिए आए हैं उस काम थोड़ा एंजॉय किए खूब ना, एंजॉय के साथ पढ़ाई भी हुआ है और लास्ट टाइम में कुछ ज़्यादा। ठीक है, थैंक यू, आप जाएंगे। तो बताइए आपका प्रिपरेशन कैसा है? तो कर जाएंगे, थोड़ा टेंशन तो है ना, पास कर जाएंगे। और तो बताइए आपका सफ़र कैसा रहा, भूली का सफ़र कैसा रहा, 4 महीना कैसा? एक सप्ताह इतना मुश्किल था शुरू में ना, उसके बाद सब बीत गया। मेरा मन की बात बोले आप, मैंने भी जब पहली आया तो मेरे को अच्छा नहीं लगा था, वही धीरे धीरे ठीक है। थैंक यू, चलते आगे थोड़ा कैंटीन को दिखा देते हैं। ये हम लोग का कैंटीन है, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग टी वी के लिए आते हैं, और यहाँ पे मधुभवन है, यही आप लोग जहाँ नो नया कैंटीन ही आएगा गाड़ी यहाँ पे रिपोर्ट करेगा, ठीक है। यहाँ पे फी भी पेमेंट कर रहा है, यहाँ पे वही कैश काउंटर है सामने, थोड़ा आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो नया जो ट्रेनिंग यही रिपोर्ट यहीं पर करता है, सब बोलो ভুলির সফর কেমন কাটলো? চার মাস ভুলি তো মিক্সচার। হ্যাঁ মিক্সচার, একটা ভালো এক্সপিরিয়েন্স, একটা ভালো এক্সপিরিয়েন্স বলতে আর কি একটা যে চাকরির অনুভূতি আর এটা অন্য স্টেটে এসেছে নতুন, ঠিক আছে ধন্যবাদ। চলি আপ লোক ক্যান্টিন কাটে লেকে চলতে आज हम लोग का लास्ट डे है, ठीक है। तो पहले बताइए अमित जी, बताइए आपका एक्सपीरियंस सफर कैसा रहा, भूली का सफर? 4 महीना तो थोड़ा बहुत अच्छा गया है, लेकिन जब से एग्जाम का ये टेंशन आया थोड़ा बहुत प्रेशर आया, अच्छा जाएगा, उम्मीद है अच्छा जाएगा, अच्छा जाएगा। बाकी बताएं, आप बोलिए, चैनल पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, थैंक यू, ठीक है। आप बताइए, ज्यादा ज्यादा फॉलो करें, सबसे ऑथेंटिक जानकारी मिल रहा है जटाटे भूले के बारे में, एकदम जितना भी जानकारी जुटा सकते हैं इनके दल से जुड़ा, अमेजिंग फैमिली है लड़के, ऐसा एक्सपीरियंस हमें कहीं भी नहीं मिला है, बहुत अच्छा जगह है। थैंक यू, थैंक यू। और मतलब आप थोड़ा आप लोग बताइए मेस के बारे में कुछ बताना चाहते हैं? ठीक है, फिर आप सबसे बात करके अच्छा लगा, ठीक है, थैंक यू। और यहाँ पे देखिए ये कैंटीन है, यहाँ पे हम लोग चाय पीने के लिए आते हैं, यहाँ पे सब कुछ मिलेगा आपको। याद आएंगे हमने की
आज हम लोग का मॉडल रूम कंप्लीट हुआ है, मतलब पेपर वन पेपर टू फाइनली मॉडल रूम कंप्लीट हुआ है। तो हम लोग अभी ट्रेनी से बोलिए आनंद लग रहा है कि आज बहुत ज्यादा मेहनत की है, भी साथ में है क्या, बहुत जल्दी यहाँ से जाने वाले हैं। हाँ ये तो बात है, बट उसके बाद बहुत मजा आया कि हम लोगों ने आम भी तोड़ा है। आम भी तो हाँ देखिए, हम लोग कच्चा आम खा रहे, बहुत मीठा है। जेड का 60% हम लोग का रूम नंबर 14 में गया है, ठीक है। और तो बोलिए आप, एग्जाम कैसे हुआ, पेपर वन पेपर टू प्लस मॉडल रूम? मॉडल रूम सब बहुत अच्छा हुआ है, अब सिर्फ लास्ट पेपर का इंतजार है, वो देखते हैं कैसा जाता है। मॉडल रूम में तो आप लोग का वर्मा सर लिए, तो वर्मा सर सुने पूरा चुन चुन के वो कर रहा था, सवाल पूछ रहा था, बहुत ज्यादा क्वेश्चन हुआ, हम लोग ब्लॉक इंस्ट्रूमेंट भी चलाए, सर भी दिया गया। SBI पे काम किए, पैनल पे काम किए, TLVI पे सारा जवाब दिए हम लोग। और बोलिए क्या बोलते हैं मुकेश जी, बोलिए एग्जाम कैसा गया? सबसे बड़ी बात हम बोलेंगे कि जो यहाँ पर हमें दोस्तों का सबसे ज़्यादा लाभ हमें मिला, ठीक है। और एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया, इजी पेपर पेपर जैसा भी था बहुत ही अच्छा गया। और मॉडल रूम का भी आज टेस्ट था, मॉडल रूम का भी एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया है, बहुत ओवरऑल सब अच्छा है, एक अच्छा यादगार रहा यहाँ का। अब बस थोड़ा मन में ये चीज़ है कि अब हमें बहुत ही जल्दी यहाँ से आउट तो होना पड़ेगा, ये इस चीज़ का थोड़ा दुख है। कोई नहीं, ऐसा तो होता ही है, सबको यहाँ आना है और ट्रेनिंग लेकर के यहाँ से जाना भी होता है, ठीक है। लेकिन हम ओवरऑल ये चीज़ बोलेंगे कि यहाँ पर जो हमारे दोस्त हैं, इधर आइए सूरज जी, ठीक है, इधर सूरज जी इधर आइए, एक अच्छा सा रहेगा, ठीक है ना। सभी दोस्तों का हमें साथ मिला, ये अतुल जी हैं, ये अमित जी हैं। एक समय ऐसा था कि जो शुरुआत में थोड़ा सा कुछ खटाई हुई, बट बिहारी का ये हमारे प्रदीप दादा इसे कैसे प्रदीप का हमें रिव्यू नहीं हो, एग्जाम रिव्यू क्या बोलो, एग्जाम खूब भालो हलो, आपके मॉडल रूमर एग्जाम छिलो, हमारे सर छिलेन बर्मा सर, তিনি ট্রেন অপারেশন করালেন, এছাড়াও তিনি USBI এবং প্যানেল এবং টোকেনলেস ব্লক ইনস্ট্রুমেন্ট সব ইনস্ট্রুমেন্টে তিনি প্রশ্ন করেছেন এবং সব কিছু অপারেট করতে বলেছেন, তো সবই মোটামুটি ভালোই হয়েছে, আশা করি আর একটা পরীক্ষা ছোটাও ভালো হবে, ঠিক আছে। আর বাকি পেপারগুলো কেমন হয়েছে, পেপার ওয়ান পেপার টু কিছু কিছু কোশ্চেন কি কি আসলো সেটা একটু যদি বলো। আজকে পেপার টু ছিল, ব্লক ওয়ার্কিং ম্যানুয়াল ছিল, এস্টাবলিশমেন্ট ছিল, তো সেখান থেকে কোশ্চেন এসেছিল। আজকে এসেছিল টিকা, এসেছিল ম্যাটারনিটি লিভ, আর এসেছিল NPS এসেছিল, এছাড়া এসেছিল ব্লক কম্পিটেন্সি সার্টিফিকেট, এছাড়া এসেছিল TFC অন ডবল লাইন এবং টেম্পোরারি সিঙ্গেল লাইন ওয়ার্কিং অন ডবল লাইন ছিল, পাস এসেছিল এবং এসেছিল 5টি ফর্ম এসেছিলো এবং তাদের ইউজ এবং তাদের স্পিড রেস্ট্রিকশন কী আছে সেটা এসেছিলো, আর একটি এই মুহূর্তে আমার মনে পড়ছে। কেমন কত আসবে, 90% তো 90%, সেরকম তো বলা খুব মুশকিল, কিন্তু সবই অ্যান্সার করে দেখা যাক কী হয়, স্যারদের কতটা ভালো লাগে অ্যান্সার আমার। ঠিক আছে, ধন্যবাদ প্রতীক। Bye.
कल याद आएंगे ये पल।